हदीस पाक में आया है कि अल्लाह तबारक ताला कल कयामत के दिन अपने बंदों को जो अल्लाह के खौफ़ से रोने वाले आंसू बहाने वाले होंगे इन लोगों को अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से जब जन्नत में दाखिल किया जाएगा तो जब ये बंदे जन्नत में पहुँचेंगे तो अल्लाह के हुक्म से फ़रिश्ते इनके सामने तरह तरह की नेमतें पेश करेंगे इनके लिए ख़ूबसूरत मिंबर लगेगा फिर इनके लिए खूबसूरत दस्तरखान लगेगा फिर इनके सामने तरह तरह की नेमतें पेश की जाएंगी लेकिन बंदे मोमिन बंदे जन्नती बंदे वो हैरत के अंदाज़ में वहाँ बैठे होंगे जब इस अंदाज़ में बैठे होंगे तो अल्लाह तबारक ताला पूछेगा मेरे बंदों, तुम्हारे सामने खूबसूरत दस्तरखान है तरह तरह की नेमतें हैं मेरे बंदो तुम खाते क्यों नहीं ये जन्नत है हैरत करने की जगह नहीं है तो जब ये बात अल्लाह ताला फरमाएगा तो बंदे कहेंगे परवर दिगार वो वक्त आ पहुंचा है जिसका तूने हमसे वादा लिया था अल्लाह तबारक ताला जब ये बात सुनेगा तो फरिश्तों से फरमाएगा अय मेरे फरिश्तों मेरे इन बंदों के नजरों से हिजाबात हटा दो ये मेरा दीदार करना चाहते हैं अब जब ये बात फरिश्ते सुनेंगे तो कहेंगे परवर दीगार ये तेरा दीदार कैसे करेंगे हालांकि दुनिया में इनसे खताए हुई कुछ गलतियां हुई तो अल्लाह तबारक ताला फ़रमाएगा अय मेरे फ़रिश्तों वो लोग हैं जिन्होंने दुनिया में मेरा जिक्र किया मेरी बारगाह में पेशानी झुकाई और इनसे जो खताएं सरजद हुई उस पर नादिम और शर्मिंदा होकर तन्हाई में आंसू भी बहाया है अपने आप को मलामत किया है अपने नफ्स की मजम्मत की है तो अ फरिश्तों तुम इनकी नज़रों से हिजाबात हटा दो अल्लाह का हुक्म होगा फरिश्ते हिजाबात हटाएंगे तो जब अल्लाह तबारक ताला के जलवों को जन्नती बंदे देखेंगे तो सारे के सारे सजदे में चले जाएंगे अल्लाह तबारक ताला फरमाएगा अय मेरे बंदो अपने सर को उठाओ ये दार अमल नहीं दार जजा है यानी दुनिया अमल करने की जगह थी वो तुम कर चुके हो अब यहां उसका सिला तुम्हें मिलेगा फिर हदीस पाक का मफहूम है कि बंदे बेखौफ होकर अल्लाह तबारक ताला के जलवों का दीदार करेंगे बेकैफ देखेंगे फिर अल्लाह तबारक ताला फरमाएगा अलैकुम इबादी अरे मेरे बंदो तुम पर सलामती हो फ़कद हृदय तू अनकुम फहल हृदय तो मनी अय मेरे बंदो मैं तो तुमसे राज़ी हूँ यह बताओ क्या तुम मुझसे राज़ी हो तो बंदे अर्ज करेंगे परवर दिगार हम दुनिया में खता और गुनाह की मंजिल से गुजरे लेकिन जब हमने तोबा की तो अल्लाह तूने हमारी खता को माफ़ कर दिया तू बड़ा रहीमो करीम है तेरा करम और तेरा शुक्र रहा हमारे साथ कि तूने हमें खताओं से पाक फरमा दिया हजरात कहने का मतलब यह है अल्लाह ने जो जिंदगी दी है यह मुख्तसर है बिल अगर हमारे आमाल अच्छे रहें तो इस मंजिल से हम गुजरेंगे और इन जन्नत में पहुंचकर अपने परवर दिगार के खूबसूरत जलवों की जियारत कर